ग्रावश्री कविता में कवी ने गाव के प्रागर्तिक सौंदर्ये का अत्यंत मनोहर वर्नन किया हरे फरे खेत, बगीचे, गंगा नदिका तट सभी कवी के इस रचना में जिवित हूँ उठे हैं अगर आपने अपने जीवन काल में कभी भी गाव की शुष्मा और स्मृधी का द्रिश्य नहीं देखा है यानि गाव की सुन्दर्ता और वहां के शांती स्मृधी को नहीं देखा है तो आप इस कविता को पढ़कर के कल्पना कर सकते हैं कि गाव में जाकर के आपको कैसा लगेगा खेतों में उगे हुई फसल आपको ऐसी लगे की कि मानों दूर दूर तक हरे रंग की चादर किसी ने मिचा दे हो उस पर ओस की बूंदे गिरने के बाद जब सूरज की किरने पड़ती हैं तो वह कैसा दिखाई देता है वह देखता है बिलकुल चांदी के जैसा जैसे चांदी चमकती है वैसा ही वह दिखाई देता है कभी ने यहाँ पर नए उगते हुए गेहूं चोस सरसों मटर इत्यादी को देख कर बताया कि उन्हें ऐसा लग रहा है मानों प्रिकर्ती ने सरिंगार किया हो आम के फूल, चामून के फूल, इनकी सुगंद से पूरा गाउं महक रहा है गाउं के किनारे का दृष्य भी अत्यनत मनोहर है, मन मोहक है, मन को भाने वाला है जल्थल में रहने वाले जीव, अपने अपने कायरे में लगे हुए हैं जैसे कि बगुला नदी के किनारे मचलियां पकड़ते हुए खुद को समार रहा है। इस तरह कवी अपनी इस कविता के माध्यम से गाउं के प्राकर्तिक सुंदरे के बारे में बता रहे हैं। कविता इस प्रकार से है कि फैली खेतों में दूर तलक मकमल की कूमल हर्याले दूर तक गाउं में हर्याले फैले हुई है। मकमल जैसी मकमल का जो कपड़ा होता है वैसी। लिप्टी जिससे रव की किरनी चांदी केसी उजली जाले। तिनकों के हर हर तन पर हिल हर तर उधिर है रहा जलक। शामल भूतल पर जुका हुआ नबका चर निर्मल नील फलक। रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहुं में बाली। और हर सनई की सोने की किंकिन्या हैं शोभा शाले। उड़ती भीनी तैलक्त गंध। फूली सरसों पीली पीली। लोग हरत धरा से ज्छांक रही नीलम की कलितेसी नीली। रंगरंग के फूलों में रिल मिल हस रही सक्या मटर खडी। मखमली पेटियों से लटकी छिमिया चिपाए बीज लड़ी। फिरती है रंगरंग के तितली रंगरंग के फूलों पर सुन्दर। फूल फिरते ही फूल स्वें उड़ उड़ व्रंतों से व्रंतों पर। अब रज़त सुन मंजरियों से लट गई आमर तरु की डाली। जर रहे ढाक पीपल के दल हो उठी कोकिला मतवाले। महके कटहल मुकलित जामुन। जंगल में जर बेरी जूली। भूले आडो नीबु दाडम। आलो गोभी पहंगन मुली। पीले मीठे अमरूतों में अब लाल लाल चित्नियां पड़े। पकगई सुनहले मधूर बेर। अवले सी तरु की डाल जरी। लल पालक महमे धनियां लौकी आशी मुफली। फैली। मकमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ हरी थैली। बालू के सापों से अंकित गंगा की सत्रंगी रेती। सुन्दा लगती सरपत छाई तट पर तर्बू जोंकी खेती। अंगुली की कंखी से पगुले। कलंगी समारती हैं कोई। तिरते जल में सुर्खाब पुलिन पर मंगरोठी रहती सोई। हसमुक हरियाले हिम आतप सुख से अलसाय से सोई। भीगी अंधियाली में निशिकी तारक स्वपनों में से खोए। मरका तिब्य सा खुला ग्राम जिस पर नीलम नब आच्छादन। निरुपम हिमांत में स्निग्धशंत। निज सोभा से हरता जन्मान। झाल झाल करिभ कि जो घ्रा ट्राव झाल झाल कि रिव